हे गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये वाला पेंटिंग करके दिखाऊंगा। ये एक बहुत ही सिंपल पेंटिंग है, लेकिन एक बहुत ही शानदार पेंटिंग है। ठीक है, तो इसीलिए आप अगर ऐसा पेंटिंग सीखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिए। सो गाइस, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो गाइज यही थी हमारी आज की पेंटिंग। सो आई होप आप सबको आज की ये पेंटिंग बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर आपको आज की ये पेंटिंग अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइज इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। गाइज अगर आपने अभी तक मेरे को इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे और फेसबुक पे फॉलो नहीं किया है तो गाइज ज़रूर से मेरे को इन सब में फॉलो कर लीजिए। मेरा इन सारे सोशल मीडिया का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे रखा है। सो गाइज आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।